गुड मॉर्निंग। आज है फ्राइडे और 3 दिसंबर है आज। और सुबह के 7:15 हो रहे, मैं नहा के आ गई हूँ और इसमें चाय बना रही हूँ। तो ये बन गई है और मैंने सब्जी और चपाती बना दी है। आज मेरा यूनियर असिस्टेंट का टाइपिंग टेस्ट है, तो मैं उसी के लिए तैयारी कर रही हूँ। जम्मू यूनिवर्सिटी में मेरा वो आया है, क्या सेंटर आया है। तो मेरी चाय बन गई है, बस मैं चाय ही पीऊँगी और 5-10 मिनट में निकल जाऊँगी। और ये भी उठ गई है क्योंकि इसको पता है कि मम्मा जो है वो कहीं जाने वाली है। तो चलते हैं, जल्दी से तैयार होते हैं, निकलते हैं। 7:45 हो रही है और मैं जल्दी से जा रही हूँ। काव्या उठ गई थी, काव्या रो रही थी। काव्या रो रही थी, वो बेचारी सुबह उठ के वो मेरे बिना तो रह ही नहीं सकती है। और मुझे भाग भाग के जाने की आदत है, मैं हमेशा भागती हूँ और लिपस्टिक से मास्क खराब हो गया है। हेलो। हाँ जी। पर है। नहीं आऊँ जानना जम्मू जाना हूँ जम्मू यूनिवर्सिटी और यहाँ पे बच्चे विषय हैं, ये सारे टाइपिंग टेस्ट के लिए यहाँ पे आए हुए हैं। तो देखते हैं क्या होता है। अभी तो टाइपिंग टेस्ट हमारा हो गया है और मेरा क्वालिफाई नहीं हुआ। हमारे ग्रुप में एक बच्चे का हुआ है। तो तो चलो, ये मेरा एक्सपीरियंस हो गया और मैं इससे और ज़्यादा मेहनत करूँगी। तो मेरा जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम हुआ और उसका मैं आपको बताती हूँ पूरा। मैं घर आ चुकी हूँ और बहुत इजी था। जो पैराग्राफ था वो बहुत ज़्यादा इजी था। उसमें न्यूमेरिक या इन्वर्टर कॉमर्स इतने थे नहीं वहाँ पर। सिर्फ उसमें सिंपली फुल स्टॉप था और कैपिटल और स्मॉल कैपिटल लेटर्स थे, बस इजी था। और टाइमिंग 35 टाइमिंग नहीं, यानी कि 10 मिनट आपको दिए जाते हैं और उसमें आप कितना लिख पाते हो। वहाँ पे जो मेन प्रॉब्लम जो है, जो मुझे समझ आई, क्योंकि घर में जो मैं टाइपिंग कर रही थी वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट टाइपिंग कर रही थी और मेरी अच्छे से स्पीड निकल रही थी। लेकिन वहाँ पे जो मेरी स्पीड है वो 33 वर्ड और 91 एक्यूरेसी आई। तो दो मतलब पॉइंट से मेरा रह गया। उसमें ये था कि मैं बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो गई थी। सब बच्चे हमारे जो ग्रुप में 10 12 13 14 कुछ ऐसे बच्चे थे हमारे रूम में, और उनमें से एक ही बच्चे की निकली, एक ही लड़की की। क्योंकि हम सब बच्चों का 1 पॉइंट से 2 पॉइंट से ऐसे ही छूटा है। क्योंकि वहाँ पे जाके हम बहुत ज़्यादा क्या हो जाते हैं ना, बड़ा ज़्यादा कॉन्शियस हो जाते हैं और हैंड शिवर करने लगते हैं और हम टाइपिंग निकलती नहीं है। तो ऐसा है। तो गर्म
मेनली इस पॉइंट को टैकल इस सॉल्व करने के लिए ये है कि हम घर में तो टाइपिंग करते हैं, लेकिन हमें किसी कंप्यूटर इंस्टीट्यूट में जाके भी टाइपिंग करनी है, सबके सामने टाइपिंग करनी है, सबको दिखा के टाइपिंग करनी है। और अगर आपके 45 वर्ड पर मिनट है, मुझे लगता है तभी आपका 35 निकल सकते हैं उस टाइम, क्योंकि मेरे तो 40 तक इजीली आ रहे थे, लेकिन वहाँ पे तो इतने वर्ड मेरे लिखे ही नहीं गए वहाँ पे। तो इसका मेन यही था कि क्योंकि घर में अकेले टाइपिंग करती थी, वहाँ पे तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन वहाँ पे ऐसा हुआ। तो अब मुझे जो समझ आया वो ये कि मुझे अब किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करना है और वहाँ पे टाइपिंग करनी है और सबके सामने टाइपिंग करनी है। और कभी कभी मैं बाकी बच्चों को साथ थोड़ा सा कंपटीशन भी रखूँगी कि सबसे ज़्यादा टाइपिंग कौन करता है, तो ऐसा कुछ कि मेरा जो अंदर का डर है वो निकल जाए। बाकी तो सब सेट था, सब इजी है, कोई टेंशन नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। मतलब जो भी बच्चे जिनका टाइपिंग टेस्ट है वो मतलब एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, तो उनके लिए बेस्ट ऑफ लक है। और ये है कि डरे नहीं, मेरी तरह शिवर ना करें। और मैक्सिमम बच्चों का इसीलिए रहता है, वरना सब लोग घर में टाइपिंग की प्रैक्टिस करके ही आते हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।